हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। ये टाटा नैनो गाड़ी है, एक्सटी मॉडल, पावर स्टीयरिंग है और ये टॉप मॉडल गाड़ी है। तो इस गाड़ी के अंदर फ्रेंड्स पावर स्टीयरिंग वगैरह दिया हुआ है और मीटर जो है डिजिटल मीटर दिया हुआ है, ये देखिए गाइस। और अमर सिंह ये कस्टमर है, ये गाड़ी के ओनर है। ये खास औरंगाबाद से मेरे पास आए हुए हैं अपने गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो मैं आप सबको ये बताने वाला हूँ गाइस कि ये गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है और हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसके अंदर सबसे पहले तो गाइस मीटर के अंदर जो बता रहा है, आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम तो मीटर के अंदर इंडिकेशन दे रहा है, दे रही है गाड़ी। तो इसके अंदर सबसे पहले गाइस इग्निशन जब अपन ऑन करते हैं तो फ्यूल के गेज और टेम्परेचर के गेज हाई पे जाके और फुल पे जाके वापस नीचे आ रहे। तो दूसरी इसके अंदर जो प्रॉब्लम है, अब ये जो टेम्परेचर के जो पॉइंट है, तो ये पॉइंट नहीं बता रहे मीटर के अंदर कि गाड़ी कितनी गर्म हुई है, कितनी ओवर हीट हुई है, ये बता रहा नहीं है। और फ्यूल गेज मतलब ओके बता रहा है, फ्यूल गेज के 3 पॉइंट बता रहे हैं, लेकिन टेम्परेचर के कोई भी पॉइंट बता रहा नहीं है। तो मैं आप सबको गाइज ये गाड़ी का प्रॉब्लम बताता हूँ, जो कस्टमर ने मुझे बोला हुआ है, अमर सिंह ने जो मुझे बताया हुआ है कि ये गाड़ी के अंदर ये देखिए गाइज, फर्स्ट गियर डालने के बाद में ये गाड़ी 20 के ऊपर नहीं जाती। ये देखिए गाइज, देखते हैं आप ये देखिए गाइज, मैं फुल रेस दे रहा हूँ लेकिन गाड़ी 20 के ऊपर नहीं जा रही है। और सेकेंड गियर डालने के बाद में गाइज ये गाड़ी 40 के ऊपर नहीं जा रही है। ये देखिए गाइज, ये देखिए गाइज, 40 के ऊपर नहीं जा रही है। जैसा 40 के ऊपर जाने के लिए रेस करते हैं तो गाड़ी झटके देना, मिस फायरिंग करना और पिकअप छोड़ दे रही है। ये देखिए गाइज, और थर्ड गियर डालने के बाद में 60 के ऊपर नहीं जा रही है। ये देखिए गाइज, ये देखिए गाइज। अभी हम ट्रायल पे गाड़ी रनिंग में भगा रहे हैं, गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है चेक करने के लिए। ये देखिए गाइस, 60 पे जाने के बाद थर्ड गियर है और थर्ड गियर के 60 पे जाने के बाद में गाड़ी डायरेक्ट झटके दे रही है, पिकअप छोड़ रही है, 60 के ऊपर बिल्कुल भी जा रही नहीं है। और फोर्थ गियर डालने के बाद में भी यही इशू है गाइस कि गाड़ी 80 के ऊपर जा रही नहीं है। अब शॉप पर जा रहे हैं गाइस गाड़ी चेक करने के लिए कि गाड़ी किस वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, क्या वायरिंग के अंदर फॉल्ट है, क्या कोई सेंसर ख़राब हुआ है। तो ये देखने के लिए शॉप पर जा रहे हैं। ये देखिए गाइस, फील गाड़ी का बहुत अच्छा है, गाड़ी एकदम स्मूथ चलाई हुई है। अमर सिंह की जो ड्राइविंग है ये बहुत बेस्ट ड्राइविंग है। इन्होंने गाड़ी बहुत परफेक्ट रखा हुआ है, गाड़ी के टायर वगैरह और गाड़ी का चलाना वगैरह बहुत परफेक्ट तरीके से इन्होंने रखा हुआ है। गाड़ी बहुत परफेक्ट रखी हुई है। ये देखिए गाइस, अब हम पहुंच गए शॉप पर, अब हम गाड़ी चेक करते हैं। सबसे पहले हम गाड़ी स्कैन करते हैं कि स्कैनिंग में बता रहा क्या है ये गाड़ी के अंदर। टाटा नैनो गाड़ी को क्या कोड आया है देखेंगे, रीड कोड। ये देखिए गाइस, अब इस गाड़ी के अंदर 3 कोड बता रहे हुए करंट। एक P1603 टेम्परेचर वार्निंग लाइट फॉल्ट, और दूसरा जो कोड है P0650 माल फंक्शन इंडिकेटर लैंप चेक नैनो लैंप कंट्रोल सॉकेट, ये भी करंट कोड है गाइज। और तीसरा कोड जो है
ये P0501 व्हीकल स्पीड सेंसर रेंज परफॉर्मेंस। ये करंट कोड नहीं है गाइस, ये मेमोराइज कोड है। तो दो जो कंफर्म कोड है, करंट कोड जो दो है, एक तो P0650 माल फंक्शन इंडिकेटर लैम्प चेक नैनो लैम्प कंट्रोल सॉकेट, ये करंट कोड है। और दूसरा P1603 टेम्परेचर वार्निंग लाइट फॉल्ट, ये भी करंट कोड है। तो अभी चेक करते हैं गाइज इसके अंदर। अभी ये कोड सबसे पहले तो इरेज करेंगे। इरेज हो रहा है, वर्किंग। ओके, कोड इरेज हो गए। ये देखिए गाइज, 0 कोड बता रहे हैं। अभी हमने इसका कोड इरेज किया हुआ है। अब चेक करेंगे ये गाड़ी के अंदर फॉल्ट क्या है। अब चेक करेंगे ये गाड़ी के अंदर फॉल्ट क्या है गाइज। हेलो गाइज, इस गाड़ी को ये जो औरंगाबाद से आई हुई गाड़ी है अमर सिंह सेठ की, तो इनके गाड़ी को स्कैनर वगैरह भी लगाया हुआ था। तो स्कैनर के अंदर 3 कोड बता रहे थे। और ये चेक लाइट और ये स्पैनर लाइट, ये दोनों ब्लिंक हो रही थी। चेक लाइट और स्पैनर लाइट ये दोनों इशू दिखा रहे थे, बता रहे थे। तो इसके अंदर 3 कोड थे। एक तो टेम्परेचर का कोड बता रहा था, स्पीडो सेंसर का कोड बता रहा था, और मीटर के अंदर टेम्परेचर लाइट भी शो नहीं हो रही थी। तो इसका गाइज जो सॉल्यूशन निकाला हुआ है, तो ये गाड़ी का जो प्रॉब्लम हो रहा था, ये इस वजह से हो रहा था कि इस गाड़ी का जो ECM है, ये इस गाड़ी का जो ECM है, ये सादा ECM है। तो ये मैंने एक दूसरे गाड़ी का ECM ये किया हुआ है गाइज। तो ये देखिए, अब हम ECM बिठा कर चेक करते हैं कि गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। ये देखिए गाइज, ये देखिए गाइज, ECM बिठाया है, ECM बिठाया हुआ है। ये देखिए गाइज, ECM बिठाया हुआ है। आप हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं। ये देखिए गाइज, अब ये देखिए गाइज, ECM बिठाने के बाद में जो टेम्परेचर लाइट है वो शो कर रही है गाड़ी के अंदर। और ये देखिए गाइज, पहले जब ये गाड़ी का जो ECM था, वो ECM लगाने के बाद में जो टेम्परेचर की लाइट है मीटर के अंदर, वो शो नहीं हो रही थी। अब ECM बिठाने के बाद में, दूसरा ECM बिठाने के बाद में शो भी कर रही है। और हम एक बार ट्रायल भी मार के देखते हैं कि गाड़ी का मतलब प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। तो चलिए गाइस, गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए गाइस, गाड़ी तो स्टार्ट हो गई। गाड़ी स्टार्ट हो गई, टेम्परेचर लाइट भी चली गई और स्पैनर लाइट भी चली गई। और इस गाड़ी के अंदर जो फॉल्ट था गाइस, के फर्स्ट गियर डालने के बाद में 20 के ऊपर नहीं जा रही थी। तो अब हम देखते हैं कि गाड़ी 20 के ऊपर जाती है नहीं। फर्स्ट गियर है गाइस, ये देखिए गाइस, जा रही है गाड़ी, 20 के ऊपर जा रही है। और सेकंड गियर डालने के बाद में 40 के ऊपर जा रही है। ये देखिए गाइस, तो गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है गाइस। ये गाड़ी के अंदर ECM मतलब बदली किया हुआ था, या तो किसी ने बदली किया होगा। 2012 के वगैरह जो सादे गाड़ियाँ हैं, वो गाड़ियों का ECM इस गाड़ी को बिठाया हुआ था। तो अब ये सेम जो पावर स्टीयरिंग वगैरह की जो गाड़ी थी, और जो डिजिटल मीटर वाली गाड़ी थी, उसका ECM लगाया हुआ है गाइस। तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। ये देखिए गाइस, मीटर के अंदर
टेम्परेचर लाइट भी बता रही है और चेक लाइट और स्पैनर लाइट भी चली गई। तो अभी ये प्रॉब्लम गाइस सॉल्व हो गया है। और मैंने जैसा अमर सिंह सर को मतलब बोला था कि आपके गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा, तो मैंने गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया है। तो गाइस आप आप सबको जब भी मतलब टाटा नैनो के अंदर आप किसी की भी टाटा नैनो के अंदर अगर ये प्रॉब्लम दे रहा है कि फर्स्ट गियर डालने के बाद में 20 के ऊपर नहीं जा रही है और सेकंड गियर डालने के बाद में 40 के ऊपर नहीं जा रही है और थर्ड गियर डालने के बाद में 60 के ऊपर नहीं जा रही है, तो ये जो प्रॉब्लम होता है गाड़ियों के अंदर, खास करके डिजिटल मीटर वाली और पावर स्टीयरिंग वाली गाड़ियों के अंदर अगर ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप सबसे पहले ईसीएम चेक करें। और उसके ईसीएम चेक करने से पहले आपको बताता हूँ कि जब अगर ईसीएम में प्रॉब्लम हो तो इग्निशन ऑन करने के बाद में पावर स्टीयरिंग ऑटोमेटिक पावर हो जाता है और मीटर के अंदर मतलब टेम्परेचर लाइट शो नहीं करती और चेक लाइट और स्पैनर लाइट आती है। और उस गाड़ी जब चलती है तो फर्स्ट गियर डालने के बाद में 20 के ऊपर नहीं जाती और सेकंड गियर पे 40 के ऊपर नहीं और थर्ड गियर पे 60 के ऊपर नहीं जाती और फोर्थ गियर पे 80 के ऊपर नहीं जाती। तो ये जब भी आपके गाड़ियों के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट होगा तो आप गैरेज वाले ईसीएम वगैरह चेंज करते हैं। तो इग्निशन ऑन करने के बाद में जो पावर स्टीयरिंग होता है गाड़ी टाटा नैनो गाड़ियों के अंदर और कोई भी गाड़ियों के अंदर जो पावर स्टीयरिंग दिया हुआ है, गाड़ी स्टार्ट होने के बाद में स्टीयरिंग पावर होता है। इग्निशन ऑन करने के बाद में स्टीयरिंग पावर नहीं होता, जब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं होती तब तक स्टीयरिंग पावर नहीं होता। स्टार्ट होने के बाद में स्टीयरिंग पावर होता है। और जब भी आपके गाड़ियों के अंदर खास करके डिजिटल मीटर और पावर स्टीयरिंग वाली गाड़ियों के अंदर अगर ये इशू हो रहा है गाड़ी के अंदर, तो आप सबसे पहले ईसीएम चेक कीजिए और ईसीएम चेंज कीजिए, ईसीएम रिप्लेस कीजिए, आपके गाड़ियों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और गाइस ऐसे ऐसे ही मतलब वीडियो के लिए, ऐसे प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए और टाटा नैनो के जानकारी के लिए प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब में, लाइक एंड शेयर गाइस।